सो हेलो गाइस, कैसे मेरे यूट्यूब फैमिली आज लेके आ चुका हूँ आप लोगों के लिए सबसे पावरफुल दो एम्पलीफायर, वो भी दोनों 5200 है। दोनों ही एमबी कलेक्शन का माल है और उसका साउंड टेस्टिंग भी करने वाले हैं। सबसे पहले आपको एम्पलीफायर दिखाते हैं कौन सा है, ठीक है भाई। ये देखो भाई, पहले बात करते हैं इस मिनी 5200 के बारे में। भाई ये आपको 300 वाटेज में है, जो कि सिंगल चैनल है। और ये भी 300 वाटेज में है, लेकिन ये डुअल चैनल में है, ठीक है। तो अभी इन दोनों का साउंड टेस्टिंग करने वाले साथ में। भाई देख सकते हो कितना लग रहा है। और इसमें ट्रांसफार्मर लगा हुआ है भाई 40040 8 एम्पियर। इसमें बास टेबल बोर्ड भी है, ठीक है। और इसमें भाई ट्रांसफार्मर 14014 लगा हुआ है, ठीक है। और इसमें बास टेबल बोर्ड नहीं है, ठीक है। तो अभी साउंड टेस्टिंग को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले भाई सब्सक्राइब करना और लाइक जरूर से करना। ऐसी अमेजिंग वीडियो आप लोगों के लिए मैं लाता रहूँगा। तो आओ साउंड टेस्टिंग को स्टार्ट करते हैं। चैनल बने तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना भाई। और एक चीज़ भाई, इसका जो कैपेसिटर है ये थोड़ा बड़ा है, ठीक है। और ये थोड़ा छोटा है, लेकिन ये डुअल चैनल है, ये सिंगल चैनल है, ठीक है। तो और इसका हीट सिंक देखो, ये एक्स्ट्रा से हीट सिंक लगाया गया है, लेकिन इसका हीट सिंक काफ़ी अच्छा है। लेकिन इसके मुकाबले ये भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। ये भी 300 वाटेज में है, ये भी 300 वाटेज में है, ठीक है। तो अभी इसका साउंड टेस्टिंग करने वाले हैं दोनों को ही। आओ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भैया फ़िलहाल के लिए मैं इसको लगाने वाला हूँ साउंड टेस्टिंग में, और इसको नहीं लगाने वाला हूँ क्योंकि इसका साउंड टेस्टिंग ऑलरेडी अवेलेबल है। और ये देखो भाई, ये वूफर है मेरे पास, और यहाँ पे भी मैं साउंड टेस्टिंग करने वाला हूँ अभी, ठीक है। तो आओ साउंड टेस्टिंग को स्टार्ट करते हैं। इसको लगा के उसको नहीं लगाएंगे, ठीक है। स्टार्ट करते आ जाओ। सो भैया, हमने फाइनली सेटअप कर लिया है। ये वाला मैंने डिसाइड किया है भाई, ये वाला एम्पलीफायर यूज करूँ ना, क्योंकि इसमें डुअल चैनल अवेलेबल है, ठीक है। और मैं डुअल स्पीकर यूज कर रहा हूँ, जो कि वूफर एक बाल्टी में है, इसके लिए कैबिनेट नहीं था। और ये वूफर ये भी 40 वाट फोरम दोनों ही सेम है, ठीक है। और आओ इसमें लाइन दे के देखते हैं क्या साउंड टेस्टिंग होता है कि नहीं। तो भाई ये हमने लाइट दे दिया है। अब ब्लूटूथ को कनेक्ट करते हैं और साउंड टेस्टिंग को स्टार्ट करते हैं, दे दिया ठीक है भाई। जब तक मैं ब्लूटूथ ऑन कर रहा हूँ, आप सब्सक्राइब जरूर से करना भाई, बहुत मेहनत लगती है। और फुल वीडियो यूज करना भाई। तो भाई आपसे मिलते हैं सीधा ब्लूटूथ धराने के बाद साउंड टेस्टिंग में। ओके ब्रो। तो भैया हमने ब्लूटूथ धरा लिया है, अब स्टार्ट करते हैं।
सो भाई कैसा लगा साउंड टेस्टिंग हमारा बाउंस होगा। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ। बाय बाय, जय हिंद जय भारत।